वेलकम क्लास नाइन्थ। हुण आपां शुरू करन लगे हाँ साडा क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री की स्टेटमेंट की है, जांच करो कि दिखाए गए मुल संगत बहुपद दियां सिफरां हन। दिखाए गए मुल केड़े आ, भी एक्स दियां जिहड़ियां जिहड़ियां भी वैल्यूज दित्तियां हुई हैं साडे कोले, ते नाल ही सानू एक एक बहुपद दिता गया। ये दसो भी ये जिहड़ियां वैल्यूज़ आ एक्स दियां ओह इस बहुपद दियां सिफरां है कि नहीं। तो सिफरां कदों हुंदियां वैल्यूज़ बहुपद दियां, जदों असी उही वैल्यू एक्स दी पुट करिए जिहड़ी भी सानू दित्ती हुई आ, ते आंसर आ जिहड़ा साडा जीरो आ जाए तां ओह सिफरां होणगियां। जे आंसर जीरो नहीं आया तां ਉਹ ਉਹਦੀਆਂ ਜੀਰੋਜ਼ ਜਾਂ ਸਿਫਰਾਂ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੌਖਾ ਸਾਮਾ ਕਰਨਾ ਕੀ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਦੋ ਸਵਾਲਾਂ 'ਚ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਪੁੱਟ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਵੇਂ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਟ ਕਰਨੀ ਆ ਐਕਸ ਦੀ। ਅਤੇ ਵੇਰੀਏਬਲ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੋਊਗਾ, ਐਕਸ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਸ ਪੁੱਟ ਕਰਨੀ ਆ। ਜੇ ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਜੀਰੋ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਸਿਫਰਾਂ ਹਨ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤਾਂ ਸਿਫਰਾਂ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਰੀਡ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਬੇਟਾ। ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ? ਵੇਰੀਫਾਈ ਵੈਦਰ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਆਰ ਜੀਰੋਸ ਆਫ ਦਾ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ ਇੰਡੀਕੇਟਡ ਅਗੇਂਸਟ ਦੈਮ। ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਸਾਨੂੰ ਵੈਲਿਊ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਆ, ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਆ, ਕੀ ਉਹਦੀਆਂ ਜੀਰੋਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਕਰਵਾ ਦੂੰਗੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਸੈਪਟ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਪਾਰਟ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਆ, ਮਾਈਨਸ 1/3। ਤਾਂ ਐਸ ਯੂਜ਼ਲ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਰੇ ਸਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਐਕਸ ਦਿੱਤਾ ਵਿਆ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮਾਈਨਸ ਦੇ 1/3। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਣਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਠੀਕ ਆ। ਹੁਣ 3 ਦੇ ਨਾਲ 3 ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਆਂਸਰ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ਆ ਗਿਆ ਮਾਈਨਸ ਦੇ 1 ਪਲੱਸ ਦਾ 1। ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਬੇਟਾ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 0। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਟ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਆਂਸਰ 0 ਆ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਉਹਦੀ ਸਿਫਰ ਹੈਗੀ ਆ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖ ਦੋਗੇ? ਇਕੱਲਾ ਯੈਸ ਹੀ ਲਿਖ ਦਿਓ, ਯੈਸ। ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਅਮ ਵਾਲੇ ਕੀ ਲਿਖ ਦੇਣਗੇ? ਹਾਂ ਜੀ ਵੀ ਪਾ ਦਿਓ ਨਾਲ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਹੈ ਨਾ। ਵੈਸੇ ਹਾਂ ਵੀ ਲਿਖ ਦੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਭਰਨੀ ਆ? 4/5। ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਐਕਸ ਆ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਭਰੀ ਚੱਲੋ 5। 4/5 ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆ ਗੁਣਾ ਲਾ ਕੇ ਲਿਖਤੀ ਬ੍ਰੈਕਟ 'ਚ ਲਿਖਣ ਦੀ ਬਜਾਏ, 5 ਦੇ ਨਾਲ 5 ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ 4-π। ਤਾਂ ਆਂਸਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ? 0 ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ 0 ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ? ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਐਕਸ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 4/5 ਇਜ਼ ਨੋਟ 0 ਆਫ ਗਿਵਨ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਐਕਸ ਬਰਾਬਰ 4/5 ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਬਹੁਪਦ ਦਾ ਦੀ ਸਿਫਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਲਿਖਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਸਿੰਪਲ ਨੋ, ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਆ ਜਾਓ ਅਗਲੇ ਪਾਰਟ 'ਤੇ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸ ਦੀਆਂ 2 ਵੈਲਿਊਜ਼ ਦੇ ਤੀਆਂ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਇਸ ਸਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿੰਨੇ ਪਾਰਟ ਬਣ ਗਏ? 2। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਪੁੱਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਐਕਸ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 1, ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਐਕਸ ਆ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ 1 ਪੁੱਟ ਕਰਤਾ, 1 ਦਾ ਸਕੇਅਰ ਕੀਤਾ 1-1, ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ 0। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ 1 ਪੁੱਟ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਹ ਆਂਸਰ ਉਹਨੇ 0 ਲਿਆਂਦਾ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ ਯੈਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਪੁੱਟ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਉਹ ਕੀ ਆ? ਐਕਸ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ -1, ਠੀਕ ਹੈ। ਪੁੱਟ ਐਕਸ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ -1, ਪੰਜਾਬੀ ਵਾਲੇ ਲਿਖ ਲੈਣਗੇ ਐਕਸ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ -1 ਭਰੋ। ਇਹ ਕੋਈ ਐਡਾ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁਣ ਸਮਝ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੋਊਗਾ। ਜਦੋਂ ਮਾਈਨਸ ਲਾਇਆ ਨਾ ਉਦੋਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਲਾਉਣੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਾ ਭੁਲੇਖਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਸਕੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਪਲੱਸ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, 1 ਦਾ ਸਕੇਅਰ ਕੀਤਾ ਆ ਗਿਆ 1, ਤਾਂ 1 'ਚੋਂ 1 ਕੱਢੀ 0। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ
की हो गया ए भी एक्स इज इक्वल टू माइनस वन भी की होगी वो सिफर होगी तो यदा भी आंसर की आ गया यस। ठीक है क्लीयर हो ही गया हूँ थोनों हूँ आ जाओ अपने थर्ड पार्ट से सॉरी थर्ड तो हो गया फोर्थ पार्ट दे विच देखो असी एक्स की पहला पुट करांगे वैल्यू एक्स इज इक्वल टू माइनस वन फिर उही वारी वारी मैं दसी आनी हाँ ता कि एक पार्ट विच नहीं दूजे विच तुहानू पता लग जे दूजे च नहीं तीजे च नहीं तो चौथे च ही पता लग जे कि असी जिथे भी एक्स आ साडे कोले उत्थे सिर्फ असी बदल देना जो भी सानू वैल्यू दिती आ वो भर देनी आ बाकी कोई असी छेड़छाड़ नहीं करनी रकम दे नाल माइनस दे एक ते प्लस दे एक जीरो आ भी बड़े बारी दस्या भी ब्रैकटा लगियां दोवें विचाले कोई निशान नहीं मतलब गुणा एक चो माइनस एक कढ़िया दो कढ़े माइनस दे एक आ गए फिर जीरो दी किसी भी अंक नाल गुणा का मतलब जीरो तो ये भी की आ गया यस ये भी सिफर हैगी हुण असी पुट करांगे एक्स इज इक्वल टू टू तो हुण एक्स की जगह पर किन्ना लिखांगे टू टू प्लस वन टू माइनस टू आ बन गया थ्री तो ए बन गई जीरो तो यदा मतलब ए भी की हो गया यस हो गया सिफर है हुण तुसीं वैसे किते भी नहीं कहिंदे कि मैडम असी आपे कर लांगे है ना किन्ने सौखे सौखे सम आई जांदे आ कहोगे भी किवें फोन दे विच्चों है ना कई बच्चे तो देखते भी नहीं कि मैडम इन्नी मेहनत करते पे आ वीडियो देखते भी नहीं जो फोन करके पुछो तो काम किया ही नहीं होंगे तो सीरीयस हो जाओ इन्ना वधिया तो क्लास च नहीं समझाया जाता जिन्ना असी इत्थे समझाई जाने बेटा तो ध्यान नाल सीखो यदा हुण फिर आंसर जीरो आ गया तो ये भी की हो गया यस हाँ जी। सिक्स्थ पार्ट दे विच सानू पॉलीनोमियल दिता एल एक्स प्लस एम तो एक्स की वैल्यू दिती है माइनस एम ओवर एल तो मैनू पक्का पता बेटा योजे सवाल वेख के तो थोनू वैसे औखे लगन लग जाते भी मैडम आ नहीं सानू आने पर सगों ये सवाल देखो सौखे ही होणगे बाकी सवालों नालों आपां पुट करते हैं वैल्यू तो हुण बेटा इस पार्ट विच आपां एक्स की जगह पर माइनस एम ओवर एल पुट कर देना फिर गुणा ला के माइनस एम ओवर एल तो प्लस दे एम एल दे नाल देखो एल दी कैंसलेशन होगी माइनस एम प्लस एम तो एक माइनस दी आ रकम एक प्लस दी आ तो यह आपस में माइनस हो के जीरो आ जाएगी तो यदा मतलब ये भी यदि जीरो है। ठीक है तो हुण आ जाओ नैक्सट पार्ट ते इहदे विच फिर दो पार्ट दिते वे आ तो पहला आपां इह पुट कर दिंदे आ एक्स इज इक्वल टू माइनस एक बटा वर्गमूल तीन घबराई दा नहीं हुंदा वेखी दा हुंदा जिन्ना कि सानू जिहड़े स्टैप आउंदे आ वो जरूर करके वेखने चाहिए आ भी मैडम ने सानू वारी वारी इन्ने सवालों च यह दस्या भी जिथे एक्स आ तो जिहड़ी वैल्यू दिती वी आ असीं उह पुट करनी आ इहदे भी थोनू नंबर मिलदे आ पुट करन दे नंबर हुंदे आ अद्धा नंबर रखदे आ कई बार एग्जामिनर जिहड़े हुंदे आ तां हुण आपां जदों भी वर्गमूल वाली रकम दा स्केयर करदे आ तां वर्गमूल आ जिहड़ा उहने खत्म हो जाणा तीन रह गया इह वर्गमूल तीन नूं गुणा करांगे कल्ला तीन माइनस दा स्केयर कीता उह प्लस बन गया। ठीक है आ तीन दे नाल तीन कट्टिया गया तां साडा आंसर बेटा किन्ना आ गया एक माइनस एक बराबर जीरो ता ये भी की होगी उदी जीरो है। ठीक है हुण असी पुट करना एक्स इज इक्वल टू टू ओवर रूट थ्री तो इनू कर लो पुट कोई औखा नहीं है भी तीन टू ओवर रूट थ्री द स्केयर माइनस वन थ्री मल्टीप्लाई दो का स्केयर किया चार ते वर्गमूल तीन का स्केयर किया कल्ला तीन। ठीक है तीन दे नाल तीन कट्टे गए रह गए साढ़े कोले किन्ने बेटा चार माइनस एक आ गया आंसर तीन तो यदा साडा आंसर आ जिहड़ा वो जीरो नहीं आया तो ये आऊगा नौ
जदों असी एक्स की वैल्यू माइनस एक बटा वर्गमूल तीन भरी आंसर जीरो आ गया, जदों दो बटा वर्गमूल तीन भरी तो जीरो नहीं आया। इहदा मतलब ए तो उहदी जीरो हैगी आ, सिफर है, बट दो बटा वर्गमूल तीन उहदी सिफर नहीं है। हुण आपां करदे आ अपना एट्थ पार्ट। एट्थ दे विच देख लो एक्स की जगह ते आपां पुट करती, फिर उपर ये कट्टे गए आपस के जदों भी लाउणी है ना, ये टू थोड़ा उपर करके लाउणा, क्योंकि कई बार थोड़ा भुलेखा पै जाता, बच्चे उन्हूं थल्ले गुणा कर देंगे, है ना। दो दे नाल दो कट्टिया गया, एक जमा एक आंसर आ गया दो, ता जीरो चाहिए से सानू, ता आंसर ता दो आया, बट सानू की असी तो ये चैक करना सी, जाँच करनी सी भी उहदी सिफर है कि नहीं, तो ये उहदी सिफर नहीं है। नो जदों पेपर विच तुहानूं इक्को ही सवाल आना भी दसो ये सिफर है कि नहीं, उदों तुसीं पूरी लाइन लिख सकदे आ कि एक्स बराबर एक बटा दो बहुपद दी सिफर नहीं है, एक्स इज इक्वल टू वन ओवर टू इज़ नॉट अ जीरो ऑफ पॉलीनोमियल। पर क्योंकि हुण असीं इन्ने सवाल किए से तां करके मैं तुहानूं हाँ जी ते नहीं जी लिखवाता, अदरवाइज़ आपां पूरा भी लिख सकते हैं। जे तुसीं अपनी फेयर नोटबुक्स ते पूरा लिखना चाहो तो लिख सकते हैं, पर वेख वेख के लिखण की बजाए समझ के करो, ठीक है। तो ये अपना क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। पिछले तुसीं सारे सामा जिहड़े ओह कर ले होणगे, जीरोज़ है कि नहीं किसे बहुपद दियां कढ़णियां सिखाईयां सी तुहानूं, ओह भी पता लग गया होऊ। पी जीरो पी वन पी टू मतलब कि एक्स दियां वैल्यूज़ पुट करके थोनों वो भी वैल्यूज़ कढ़निया सिखाइया सी। तां हुण वेखो कि साडा जिहड़ा चौथा क्वेश्चन आ वह की आ, बहुपद दी सिफर लभो, फाइंड द जीरो ऑफ द गिवन पॉलीनोमियल। तो बेटा जीरो कितें गवाच गई, जीरो गवाची आ तुसी लभनी आ, है ना। तो कित्थे गवाची आ, कि नहीं इत्थे वेच ही पई आ, किवें लभनी आ। पहला तो जिहड़ी भी सानू बहुपद दित्ती भी आ उन्हू असी जीरो दे बराबर रख लेना, जीरो दे बराबर रखे बिना थोनू जीरो लभनी ही नहीं, उहदी सिफर लभनी ही नहीं। तो हुण की करांगे, प्लस दे पंज नू जदों बराबर तो दूजे पासे लैके जाने आ तो ये थोड़ा छोटियां क्लासां वाला काम आ गया, निशान बदल गया, जाके माइनस पंज बन गया। तो पहला तुसी जीरोज़ भरदे सी, याद करो पिछले सवालों में पी जीरो पी एक जेड़े आप वैल्यू भरिया तो वह तुसी जीरोज़ भरते सी, हुण तुसी लब्भी आ। लब्भी का मतलब की आ कि माइनस पांच जदों तुसी इत्थे पुट करोगे तो इहदा जेड़ा आंसर आ वह जीरो आ जूगा, जिवें कि असी तीजे सारे सवाल में हाँ जी नहीं जी करते आए हैं कि नहीं। तो हुण असी ये वो लभ लिया भी जदों असी एक्स का मुल माइनस पांच भरांगे तो श्योर आ कि आंसर आ जिहड़ा वह जीरो आऊगा। तो यही कढ़ना बस, यही उन्हें कहा भी सिफरा लभो, तो ये असी सिफर लभी है यदि कि असी पुट करांगे तो आंसर जीरो आऊगा, ठीक है। तो ये साडा आ गया पहले पार्ट का आंसर। हुण दूजे की सिफर लभ लो, पी एक्स सानू दिता वे एक्स माइनस पांच, इनू असी कादे बराबर रखना जीरो दे, इतों फिर एक्स की वैल्यू माइनस दे पांच उधर गए प्लस दे बन गए, तो यह साड़ी निकल आई फिर जीरो, एक्स इज इक्वल टू फाइव। हुण इस आ जाओ टू एक्स प्लस फाइव नू फिर जीरो दे बराबर रख लिया, प्लस दे फाइव उधर जाके माइनस दे फाइव बन गए, ठीक है। हुण दो दी इधर गुणा दूजे पासे वह जाके बटे विच लग गया, तो यह निकल आई फिर साड़ी सिफर, है ना। हुण फिर थ्री एक्स प्लस माइनस टू नू रख्या जीरो दे बराबर, माइनस टू नू जीरो दे बराबर रख लिया, तो माइनस दे दो उधर जाके प्लस दे दो बन गए, एक्स इज इक्वल टू टू ओवर थ्री, तो ये आ गई साड़ी जीरो। हुण वेखो भाई थ्री एक्स नू रख्या जीरो दे बराबर, एक्स बराबर जीरो, तीन उधर जाके बटे च लग गया, तां इहदी जीरो किन्नी होगी जीरो।
ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ੀਰੋਜ਼ ਕੱਢਣੀਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਬਹੁਪਦ ਨੂੰ ਜ਼ੀਰੋ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਰੱਖ ਲੈਣਾ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਵੇ ਵੀ ਇਹ ਜ਼ੀਰੋ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਟ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਲੈਣਾ ਵੀ ਆਂਸਰ ਜ਼ੀਰੋ ਆ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਬਹੁਪਦ ਦੀ ਉਹ ਜ਼ੀਰੋ ਹੈਗੀ ਆ, ਸਿਫਰ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟਾ ਕੁਸਚਨ ਨੰਬਰ 4 ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਪਾਰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ੀਰੋਸ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਹੀ ਲੱਭਣੀਆਂ, ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਗਵਾਚੀਆਂ, ਬਸ ਇਹੀ ਲੱਭ ਲੈਣੀਆਂ ਜ਼ੀਰੋ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਰੱਖ ਕੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਹੁਣ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਆਪਣੀ ਤੁਸੀਂ 2.2 ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਕੇ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਕਰ ਲਓ। ਥੈਂਕਸ ਬੇਟਾ।